हाँ हाँ ये मिश्रा अभी आया नहीं है ना पूरा इंटरव्यू। लाओ अस्सलाम वालेकुम मुबारक हो। अल्लाह तक अच्छा रखे। आगे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि आपने अभी क्लिप देखी होगी एयरपोर्ट की, और जैसे वो आए हैं तो तब मैं भी हॉस्पिटल में ही थी। माशाल्लाह वो आए हैं, मैं आपसे उनकी मुलाकात भी कराती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और ये सारा उन्होंने सामान लाए हैं माशाल्लाह से। तो क्या क्या उन्होंने लाए हैं तोहफे में देने के लिए, तो मैं आपसे आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो अभी बज रहे हैं सुबह के 10, और देखिए माशाल्लाह हमारे यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ज़मज़म की बोतल आ गई। और कहते हैं जिस घर में ज़मज़म हो वहाँ बरकत होती है। और यहाँ पे पहले मेरे यहाँ पे माशाल्लाह एक बोतल रखी हुई थी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से मेरे यहाँ पे 2 बोतलें आ गए अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं भी आपसे मेरी सास ससुर की मुलाकात कराती हूँ, और अभी मिलती हूँ आपको थोड़ी टाइम से। The next day. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो ये दूसरा दिन का क्लिप है, क्योंकि हमारे सास ससुर बहुत ज़्यादा थक गए थे और फिर हमने उन्हें सोने ही दिया। और यहाँ पे मैंने अपनी बहनों को बुला लिया था, क्योंकि अब हमारे सास ससुर से मिलने सब आएंगे। तो मैंने सोचा कि मैं ज़मज़म की बोतलें भर के रख लेती हूँ, और जो भी उन्होंने लाए हैं रिटर्न गिफ्ट देने के लिए। जैसे कि हम सबके यहाँ पे दावत खाने गए थे, सब ने हमारी सास को तोहफे में कपड़े दिए थे माशाल्लाह। तो उन्होंने भी कुछ छोटा सा तोहफ़ा रिटर्न गिफ्ट देने के लिए लाए हैं माशाल्लाह। तो बस अब मैं उसे पैक करूँगी। और अल्हम्दुलिल्लाह ये ज़मज़म है, और कहते हैं जिस घर में ज़मज़म हो वहाँ घर में बहुत बरकत होती है, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया खजूर जमजम कलौंजी शहद जिस घर में हो उसमें बरकत होती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो देखिए अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान व करम है कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने इस बरकत वाले पानी को हमारे घर में भेजा, और अल्लाह सुब्हान व तआला मेरी नस्लों को और आने वाली नस्लों को उम्मत मुस्लिमा को उस घर का दीदार कराए, और ज़मज़म जैसी नेमत और बरकत वाला पानी सबके नसीब में अल्लाह वहाँ पे बैठ के खड़े रह के पीना नसीब करे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। तो यहाँ पे देखिए मैंने अभी पार्सल खोली हूँ, पहले ज़मज़म का खोली हूँ माशाल्लाह से। और जैसे कि आपने मेरी पहली वीडियो में देखा होगा, मैं ये सब रैप की पन्नी वगैरह सब लेने गई थी। तो देखिए खजूर पैक करने के लिए और ज़मज़म की बोतल पैक करने के लिए मैंने छोटी पन्नी ली हूँ, और ये स्टेपलाइज़र ली हूँ। अगर मुझे लगे तो मैंने लेके आई हूँ माशाल्लाह। वैसे तो ये लगे नहीं है, मुझे स्टेपलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ी है, लेकिन पन्नियाँ वगैरह ये सब इनकी माशाल्लाह से सब बराबर मैंने लाई थी, तो सब पैक हो गया था। और यहाँ पे हमारी सासू माँ ने खजूर भी लेके आए थे माशाल्लाह से। तो देखिए ये खजूर उन्होंने 5 किलो का पैकेट लेके आए थे। तो अब मैं खजूर ज़मज़म और जो उन्होंने गिफ्ट लाए हैं वो मैं अब निकालूंगी और पैक करूंगी। तो देखिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह मेरी बहनें जो है ना अल्लाह उनको खूब जज़ाएं खैर दें। वो हम एक दूसरे के सब सुख दुख के साथी हैं, यानी अगर हमारी चारों बहनों के घर में किसी को भी कोई चीज़ की ज़रूरत पड़ी तो फ़ौरन तीनों चारों बहनें जमा हो जाती है, भाभी जमा हो जाती है, और सब एक दूसरे की हेल्प करते हैं। और अल्लाह से हमेशा ये दुआ करती हूँ कि अल्लाह जिस तरह ये मेरी मदद करते हैं तू भी अल्लाह सुब्हान व तआला इनकी हर मुसीबत में हर परेशानी में इनकी मदद करना। कहते हैं एक मुसलमान जब दूसरे मुसलमान की मदद करता है तो फ़रिश्ते उसकी मदद करते हैं। तो मैं अल्लाह सुब्हान व तआला से यही दुआ करूँगी कि अल्लाह जितनी भी हाथ मेरी मदद के लिए यहाँ पे लगे थे, या रब्बुल आलमीन मेरी बहन की बच्चियाँ मेरी बहनें, या अल्लाह उनको बेहतरीन अज्र देना, और या अल्लाह उनकी हर मुसीबत में और हर परेशानी में तो उनका साथ देना। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। तो देखिए यहाँ पे हमारी सब बहनें आ गई थी, और अभी तो छोटी बहन आना बाकी थी। हमने सबको फ़ोन लगा दिए थे, और हमारी जो ननद थी उनकी सास की तबीयत ठीक नहीं थी, तो उन्होंने कहा कि भाभी हम लेट आएंगे। उन्होंने कहा कोई बात नहीं। तो देखिए माशाल्लाह यहाँ पे मैंने पार्सल खोला, और आप यकीन नहीं मानोगे इतनी खूबसूरत और माशाल्लाह जानमाज़ें लाए थे। माशाल्लाह इतनी सॉफ्ट और इतनी प्यारी जानमाज़ थी कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। और ये फिर हमने उनसे पूछा तो कहने लगे कि ये मैंने मेरी पोतरी मारिया के लिए लाई हूँ। तो बहुत खूबसूरत लग रहा था। ये वेलवेट का पर्स है, बहुत प्यारा पर्स है, और गोल्डन इस पर फीत लगी हुई है, तो मुझे बहुत पसंद आया। और हमारी मारिया भी बहुत ज़्यादा खुश हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। तो देखिए दादी और पोतरी की मोहब्बत है ना, ये बहुत अलग ही होती है। तो माशाल्लाह से उन्होंने मारिया के लिए एक नकाब
और एक पर्स और खूबसूरत खूबसूरत चीज़ लेके आए थे वो माशाल्लाह से। और सबके लिए जो घर के लिए उन्होंने जाना मुसल्ले लाए थे, वैसे ही मुसल्ले उन्होंने सब गिफ्ट में देने के लिए भी लाए थे। और यहाँ पे कहने लगी कि सब मर्द लोगों के लिए मैंने टोपी लेके आई हूँ। और फिर देखते देखिए आके माशाल्लाह उन्होंने माशाल्लाह ये टोपियाँ भी बहुत खूबसूरत थी और बड़ी बड़ी साइज़ की थी और इनका कपड़ा भी बहुत सॉफ्ट था, तो मुझे ये भी बहुत पसंद आई। और यहाँ पे उन्होंने लाए थे सेल वाली तस्बीह, वो बटन वाली तस्बीह होती है ना जिसमें 1000, 1200, 1300 तक के हम काउंट कर सकते हैं। तो देखिए उन्होंने ये भी बहुत खूबसूरत बटन वाली तस्बीह लाई थी। तो ये जो था ये सेट नवासा, नवासी, पुत्रा पात्री और उनकी बहू बेटियों के लिए था माशाल्लाह से। और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मुसल्ले इतने प्यारे लाए। और देखिए और टोपियों का ही सेट निकला माशाल्लाह से। तो अब मैंने सब निकालने के बाद अब मैं इन सब की पैकिंग करना शुरू करूँगी। और ये जो ब्रेसलेट है उन्होंने सब बेटियों के लिए और नवासा नवाज पोतरा पात्री के लिए लाए हैं माशाल्लाह से। तो देखिए अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं यहाँ पे पैकिंग करना शुरू करूँगी। तो यहाँ पे मैंने पहले छोटी जो मैंने बैग पन्नी लाई थी उसमें मैंने जमज़म और खजूर और साइड में फिर मैं अब रख रही हूँ एक 100 दाने वाली तस्बीह, सुरमा और हाथ का ब्रेसलेट। तो ये जो सुरमा और ब्रेसलेट है ये नवासा नवासी के लिए और बेटियों के लिए ये पैकेट में अलग पैक कर रही थी और जिन्हें हमें देना था ये देखिए इतने सारे माशाल्लाह मुसल्ले थे। और ये हमारी बहन अल्लाह इनको खूब जज़ाए खैर दे, ये हमेशा मेरे साथ खड़ी रहती। कहते हैं ना हम अच्छे तो सब अच्छा होता है, हम अपनी बहनों के साथ अच्छे रहेंगे तो हमारी बहनें भी हमारे साथ अच्छी रहेंगी। मैं बार बार यही कहती हूँ, सब हम पे डिपेंड होता है। ये नहीं कि हम कुछ नहीं कर रहे और फिर हम ज़ोर ज़बरदस्ती करेंगे कि सब ने हमारी मदद करनी चाहिए। नहीं, अगर हम थोड़ा झुकेंगे तो आगे वाला हमसे हमारे आगे थोड़ा और झुकेगा। इसलिए हमारे दिल को तकब्बुर से ना भरे, हमारे दिल को सखी बनाए। हम किसी की मदद करेंगे तो हमारी मदद करने भी अल्लाह खड़ा कर ही देता है किसी न किसी को। तो माशाल्लाह देखिए हमारी बहनें और हमारी भांजियों का काम था जमज़म पैक करना और खजूर पैक करना। और ये हमारी एक छोटी भांजी है तो वो हमारे साथ मुसल्ले पैक कर रहे थे। और ये हमारी छोटी बहन भी आ गई माशाल्लाह से। और माशाल्लाह से फिर ये जो एक पैकेट है ये एक जो मुसल्ला है ये अलग से हमें पैक करना था, क्योंकि हमारे जो रिश्तेदार हैं हमारी बड़ी अम्मी कह गए हमने दूर, यानी हमारे अब्बा की बड़ी अम्मी है वो, तो उनके यहाँ पे 5 बेटियाँ हैं और कोई मर्द नहीं है कमाने वाला। तो माशाल्लाह वहाँ पे हमारी सासू माँ ने 500 दाने की जो बादाम होती है वो लेके आए, तो उनका पैकेट हमने अलग से तैयार किया था। और यहाँ पे जो ये पैक हमारी छोटी बहन कर रही थी, एक टोपी और 100 दानों की तस्बीह और जमज़म और खजूर, जो हमारे सास ससुरों की जो फ्रेंड है यानी जो उनके पहचान वाले, तो हमारे जो ससुरे जहाँ पे बैठते हैं ना चौक में, तो वहाँ पे उनके दोस्त वगैरह सब हैं, तो ये उनके लिए हम पैक कर रहे हैं। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ सब पैकिंग हो गई। और फिर देखिए माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सब मिलने वाले आने लगे। तो यहाँ पे हमारी सासू माँ सबको तोहफे देने लगे और हमारी सासू माँ और सास ससुरों ने हमारे लिए हमें बहुत दुआएं दी कि माशाल्लाह से तुमने इतनी मेहनत की। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सब काम कामयाब हुआ। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे सास ससुरों का उम्रा कबूल करे। तो आपको मेरा ये व्लॉग कैसे लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपको मिलती हूँ अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।